तो दोस्तों फाइनली हमारा f22 रैप्टर तैयार है। अब मुझे इसमें चेक करना है कि इसका सिस्टम काम ठीक से करता है या फिर नहीं करता है। तो अभी आप लोग देख सकते हो कि मैं इसे सिंगल सर्वो यूज़ करके आप लोग को बता रहा हूँ कि किस तरह से रोटेट हो रहा है। फिर मैं इसे इवॉल्व करके भी आपको दिखाऊँगा। तो ये अभी वन से सर्वो यूज़ कर रहा हूँ, फिर भी ये सेकेंड वाला थोड़ा बहुत हो रहा है तो उसको भी सही करना पड़ेगा। मैंने अभी इसको टेप काटा है जो कि मैंने इसमें डाला था अच्छे से रोटेट करने के लिए, वो थोड़ा बड़ा हो गया था इसलिए मैंने उसे हटा दिया। अभी मैं थोड़ा सर्वो का जो वो कंट्रोल रॉड है ना उसे मैं थोड़ा कर्व कर देता ताकि और अच्छे से हो, लेकिन मैंने उसे किया था तो और ख़राब वर्क कर रहा था तो मुझे फिर से वो सीधी करने पड़ी। ठीक है, अब मैं इसे इवॉल्व कर लेता हूँ, आप लोग को दिखाता हूँ कि ये दोनों साइड किस तरह से वर्क करता है। आप लोग देख सकते हो ये लेफ़्ट राइट किस तरह से हो रहा है, अप डाउन किस तरह से हो रहा है। अब मैं इसे डालने के बाद इसका रोटेशन चेक करूँगा कि प्रोपेलर का किस साइड है। पहले इसका एलिरॉन देख लेता हूँ कि किस तरह अच्छे से वर्क करता है या फिर नहीं, ऊपर जाएगी या फिर नहीं। तो ये बहुत अच्छे से वर्क कर रही है, आप लोग देख सकते हो एकदम धांस और ख़तरनाक तरीके से। इसका बैटरी सी मुझे को कंफर्म नहीं मिला, फिर भी मैंने यहीं पे डाल के देखा तो ये थोड़ा बहुत स्टेबल है इसलिए मैंने इसे यहाँ पे डाला है। बाकी आप अपने मुताबिक डाल सकते हो। और मैं यहाँ एलिवेटर इसका सही से चेक कर रहा हूँ कि ये सही वर्क करता है कि नहीं। इसमें मैंने दोस्त टेप डाल के थक चुका था, सही से हो नहीं पा रहा था। बहुत करने के बाद मेरे से हुआ। मैंने सोचा था थोड़ा हार्ड प्लास्टिक डाल के उसको बनाऊँ, लेकिन फिर मैंने टेप ही सिर्फ डाला क्योंकि वो बहुत पतला एलिरॉन सीट मैंने डाला था थर्मोकोल का, इसी वजह से तो मुझे टेप डालना पड़ा। आप लोग देख सकते हैं मैं इसका थ्रस्ट चेक कर रहा हूँ। इसका थ्रस्ट मेरे को उल्टा लगा क्योंकि ये पीछे की तरफ हवा दे रहे थे जो कि प्लेन पीछे की तरफ भागती, तो मैं उसे पीछे की तरफ मतलब ऑल्टरनेट वायर करने के बाद उसे डाला और मैं इसे रोड पे लेके आ गया। आप लोग देख सकते हैं ये चलते चलते इसका ये व्हील खुल गया था दोस्तों, इसका व्हील। फिर मैंने इसको दोबारा व्हील लगाकर फिर मैंने ट्राई किया, फिर भी इसका व्हील को, क्योंकि मैंने व्हील में वो सिर्फ थोड़ा सा कट लगा के डाला था और वो बार बार इसका चक्का निकल जा रहा था। ठीक है, अब मैं इसको हाथ से लेकर थ्रो करने वाला हूँ, देखता हूँ किस तरह से उड़ता है या फिर सीधा लाइन निकलता है, क्योंकि मेरे को उड़ाने का एक्सपीरियंस तो है नहीं, पायलट ही कर रहा है। लेकिन ये रहा, ये मेरे से 2-3 बार गिरा जो कि मैं उसे काट दिया। अब मैं सीधा राज ग्राउंड चला गया सही से उड़ाने के लिए इसको पूरा रिपेयर। देख सकते हैं आप लोग यहाँ थोड़ा बहुत डैमेज जो रोड पे गिरा था मैंने उसे रिपेयर किया और फिर मैं उसे राज में लेके चला आया। अब हम इसे फ्लाई करेंगे और आप लोग को दिखाएंगे कि किस तरह से फ्लाई किया। एक बार और पता चला किसका इसको पकड़ो टेप लाता है। बाप रे बाप, ये बगल में सब रुक जा।